स्वरूपम नारायण मिल जाएगा, राम के दर्शन आएगा। तो जी यहाँ पर उबल रहा है धनिए का और नींबू डाला हुआ है इसमें। धनिया, हरा धनिया है, उसका पानी है ये क्या करता है, आपका किडनी को, लीवर को साफ़ करता है, उसकी गंदगी। सुबह सुबह ये पीते हैं हमारे घर में। और एक ये चीज़ पी जाती है, ये है मुलैठी और शहद। तो जैसे मुझे अभी कोल्ड कफ हो रखा है, हस्बैंड को भी है, तो ये शहद, मुलैठी को उबाला है मैंने पानी में खूब देर। एक मतलब आदमी के लिए इतनी मुलैठी ले लो, जैसे एक उंगल होती है उसका ये फ्रंट पार्ट जो है, इतनी। तो हम इतनी मुलैठी लेके मैंने दोनों के लिए बनाई है उबाल के। फिर इसमें इसको थोड़ा ठंडा करके फिर इसमें शहद डाल के फिर इसको पीना है सिप करके। गरम में शहद नहीं डालना है। और बस दूध गरम हो रहा है और ये सुबह की शुरुआत हो रही है। और मैंने अपनी मुलैठी ले ली है, ये हस्बैंड के लिए मैंने रखी है। यहाँ पर मैंने ना नमकीन दलिया बनाया है वेजिटेबल वाला, और इसका बनाया है। तो इसमें मैंने सब्जियां डाली है और बस इसको सिंपल सा कढ़ाई में पका लेते हैं, तो ये बन के तैयार है, रेडी है। और बस गरम गरम दलिया सर्व करने को तैयार है। कृष्णा। और अभी मैं स्कूल पहुंच गई हूँ वैदिक को लेने के लिए। और आज काफ़ी मेरा गला ठीक है, रोज़ाना के मुकाबले बहुत अच्छा है, तो व्लॉगिंग भी कर पा रही हूँ। और पूजा वगैरह करके जल्दी से आई थी। खांसी बहुत चल रही है, बस रात को ना थोड़ी सी, अब थोड़ा सा और ठीक हो जाए फिर मैं डेली अपना रूटीन जो है वो स्टार्ट कर लूँ। क्योंकि ना जब आप बीमार होते हो पूरा आपका जो रूटीन है वो ख़राब हो जाता है। इवन मेरे से व्लॉग्स नहीं बनाए जा रहे थे, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही थी मेरे साथ में। अब जाके थोड़ा सा मेरे को बेटर लगने लगा है। तो कोल्ड अभी भी थोड़ा है। मुलैठी ले रही हूँ, मुलैठी का जैसे मैंने आपको बताया था सुबह पानी लेती हूँ, तो रात को ले लूँगी एक बार सोने से पहले। तो मुलैठी से काफ़ी असर पड़ रहा है। मुलैठी क्या करती है, आपकी सारी बलगम को निकाल देती है आपके शरीर से। तो बस अभी वैदिक का वेट कर रही हूँ, फिर उसके बाद में उसको लेते हुए फिर जाऊँगी। और आज कल रात से ना फिर से ठंड बढ़ गई है। आज मुझे इतनी ठंड लग रही थी सुबह, रात को भी बहुत लग रही थी। रात से एकदम ठंडी ठंडी हवा चल रही है और बहुत ज़्यादा। आज मैं पार्क गई थी पर फिर हस्बैंड ने मना कर दिया। वो बोलते हैं कि तुम पहले ही ठीक नहीं हो, पहले ठीक हो जाओ फिर जाना। तो फिर मैं मतलब उतर रही थी, पार्क के लिए तैयार हुई थी, फिर गई नहीं उसको फाइनली। फिर उन्होंने बोला बाद में चले जाना जब प्रॉपर ठीक हो जाओ। तो 1-2 दिन के बाद में शुरू करती हूँ जब प्रॉपर ठीक हो जाऊँगी। स्वरूपम नारायण मिल जाएगा, राम के दर्शन पकाएगा नहीं, निर्मल मन के दर्पण में वो राम का दर्शन पाएगा। पता नहीं में आकर नारायण मिल जाएगा, निर्मल मन के दर्पण में वो राम का दर्शन पाएगा। उसमें टीवी में किशन जी भी आ रहे थे। हाँ, वो उसमें किशन जी भी आ रहे थे, उसमें विष्णु भगवान नहीं आ रहे थे। विष्णु भगवान भी कान्हा जी होते हैं। विष्णु भगवान भी कान्हा जी होते हैं। बताओ मेरा गला ना फिर से दर्द होने लग गया है। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा, निर्मल बन के बर्तन में नहीं, दर्पण में राम के दर्शन पकाएगा नहीं। निर्मल मन के दर्पण में वो राम का दर्शन पाएगा। ये वैदिक गा रहा है। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा, निर्मल मन के दर्पण में तू राम का दर्शन पाएगा। पकाएगा नहीं। ये लड़का ऐसे तंग करता है मम्मा को। छोटी सी मम्मा, ये छोटी सी, आज ही छोटी सी ना मियाऊ बनी हुई है, मियाऊ मम्मा की। ये बेबी मियाऊ। गंदी बात हो रही है ना। आज वैदिक को लेके आई, फिर उसके बाद इसको नई करवाई मैंने, नहलाया आज।
स्कूल से आने के चो बाद? चो चो वैदिक थूक रहे हो? सॉरी करो, सबको सॉरी करो। सबके ऊपर थूक चला गया, से सॉरी। मैंने कान पकड़ो और सॉरी करो। सॉरी। हाँ, सॉरी दोस्तों, सॉरी दोस्तों, सॉरी दोस्तों, सॉरी दोस्तों, सॉरी दोस्तों, सॉरी दोस्तों, सॉरी दोस्तों। को ना कल ऑफिस सॉरी कल जयपुर जाना है, तो उनका बस सामान वगैरह मैंने पैक किया है और अभी बस अब सोने के लिए हम लोग भी जा रहे हैं। मेरे को भी नींद आ रही है क्योंकि खांसी चलती है ना रात को, तो सोया ही नहीं जा रहा। तो बस अभी मैं सोने के लिए जा रही हूँ और उनको सुबह जाना है मॉर्निंग में, अर्ली मॉर्निंग में 5 बजे। तो कैब करनी है उनको, ट्रेन है उनकी सुबह जल्दी की। तो जल्दी से अपना जो सामान है वो सब सॉरी उनका जो सामान है वो सब पैक कर देती हूँ। बस अब वो आएंगे, फिर आते ही फिर खाना वगैरह खा के बस फिर सो जाएंगे। और फिर आपको मिलता है कल के व्लॉग में। हरे कृष्णा, गुड नाइट, राधे राधे।